सो गाइस, गाड़ी को मॉडिफाइड करने से पहले गाड़ी के बारे में आपको कुछ बता दूं तो ये जो गाड़ी है वह है बजाज की जानी मानी बाइक पल्सर 150 जिसका मॉडल है 2003। बट हम इससे क्या, हम तो इसे कुछ और ही बना रहे हैं। इस प्रोजेक्ट को हम बड़ी मेहनत और लगन के साथ कर रहे हैं क्योंकि हमें बचपन से ही मॉडिफाइड बाइक एंड कार का शौक है और इस प्रोजेक्ट के जरिए हम अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के हम इस प्रोजेक्ट का करते हैं श्री गणेश और स्टार्ट कर देते हैं बाइक का मॉडिफिकेशन। इस प्रोसेस में आपको मैक्सिमम वीडियो 4 टाइम फास्टर मिलेगी क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी होती तो आप देखते देखते बोर हो जाते। इसी के साथ हमने बाइक के सारे पार्ट्स बड़ी बेरहमी के साथ अलग कर लिए। नॉर्मल मॉडिफिकेशन तो सब करते हैं बट हमको करना था कुछ अलग, कुछ स्पेशल। तो मेरे माइंड में एक आइडिया आया कि क्यों ना इसमें कार का एक बड़ा वाला टायर इंस्टॉल कर दिया जाए। जाहिर सी बात है यह काम मैं अकेले तो नहीं कर सकता था, तो इस बीच मेरे इस पुण्य के काम में साथ देने मेरे फ्रेंड्स अजय एंड लेस भी शामिल हो गए। पर गैस किसी बड़े बुजुर्ग ने कहा था कि कोई भी काम इतना इजी नहीं होता। तो जैसे जैसे हमने बाइक बनाना स्टार्ट किया तो नई नई प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो गया। जैसे ही बाइक का टायर का काम खत्म हुआ हम लोग बाइक का स्विंग आर्म पर काम स्टार्ट कर दिए और बनाने लगे एक बड़ा स्विंग आर्म जो टायर का वेट झेल सके, जिसे नॉर्मल बोलचाल की भाषा में झूला भी कहते हैं। पूरा वेल्डिंग का वर्क जो है वो अपना अजय ब्रो संभालता था और लीलेश ब्रो आइडियाज और हेल्प करता था। इसी के साथ हम तीनों की एक परफेक्ट टीम बन गई। ये सब प्रोसेस होने के बाद हम लोग बाइक की सीटिंग फ्रेम में काम करना स्टार्ट कर दिए क्योंकि भाई साहब कोई हवा में बैठकर बाइक नहीं चला सकता। हमने इस बाइक का स्ट्रक्चर पहले तो डिज़ाइन किया था पर भाई साहब अपने दिमाग में ही तो कुछ और ही चलता रहता है, तो इस बाइक का डिज़ाइन फिक्स नहीं था। हम जो चाहे वो बना रहे थे। अब आया वो दिन जिस दिन बाइक के पार्ट्स को असेंबल करना था और असेंबल करके रोड पर टेस्ट ड्राइव करना था। हम जैसे तोड़ सकते हैं वैसे जोड़ भी सकते हैं।
इसमें इंस्टॉल कर रहे हैं HV का यूनिवर्सल एयर फिल्टर, जिसका परफॉर्मेंस एंड साउंड बहुत ही बढ़िया है। जैसे ही पार्ट्स असेंबली का काम खत्म हुआ, हमने एक कार्टून का एक टेम्पररी सीट बनाया ताकि टेस्ट ड्राइव में हमारा बैक साइड जो है वो सलामत रहे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगे। सो गाइस, इस बाइक को बनाने में हम तीनों ने बहुत मेहनत किया, तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साइड में जो बेल आइकन आएगा उसे प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। वीडियो को लाइक करना ना भूले ताकि आप लाइक करेंगे तो हमें और भी मोटिवेशन मिलेगा, इस बाइक को और भी अच्छे तरीके से बनाएंगे। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।